हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे राजकोट फॉर्म अजमेर इन राजस्थान में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं तोतापरी की फ़ीमेलें। ये जो फ़ीमेलें देख रहे हो आप, सभी फ़ीमेलें दूसरी बार बच्चा देने वाली है। जिन्होंने एक बार बच्चा दे चुकी है, ये दूसरा टाइम है इनका। सभी फ़ीमेलें प्रेग्नेंट है, 2 से ढाई महीने के आसपास की सभी फ़ीमेलें प्रेग्नेंट है। कुछ टाइम बाद इन ये बच्चा देगी। फिर फ्रेंड क्वालिटी आपके सामने है, क्वालिटी आप देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के अंदर है। किसी को लेना है तो मेरा नंबर स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, आपको संपर्क कर लो मेरे से और सब्सक्राइब कर दो चैनल को ताकि आगे वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।